सर माशाल्लाह ये है साडा पिस्तौली पिस्तौली चेक करो सर, ये सारे इलाके का प्योर देसी बच्चा है जी माशाल्लाह। वजन है ना 3 मन प्लस, वजन है 4 मन के नेड़े है जी। और माशाल्लाह बड़ा प्यारा बच्चा है। ये अपना आजा साहब सीधा तोड़ के दिखाओ बच्चा, सीधा तोड़ो, सीधा फारम दो गिन वजो सीधा। माशाल्लाह जी बच्चा चेक करो माशाल्लाह, काबू कर सीधा गिन के वहां माशाल्लाह। घुमट चेक करो जी बच्चे दी तुसा, कलर बड़ा प्यारा है जी बच्चे का। और प्योर देसी खावन वाले जेरे लोग ना शौक रखते हैं कि प्योर देसी बच्चे की कुर्बानी करनी है, प्योर देसी देसी शह जी।